हेलो गाइस। जैसा कि आपको पता है कि एनटीपीसी का लेवल 2 और लेवल 5 के लिए टाइपिंग टेस्ट अगस्त में होने वाला है। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अपनी अगर टाइपिंग स्पीड को बढ़ाना है तो क्या क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। ठीक है, ये उनके लिए मैं बता रहा हूँ जिन्होंने आज से पहले टाइपिंग सीखी हुई है और उनको अच्छे से आती है। ठीक है, बट स्पीड उनकी इंक्रीज़ नहीं हो रही है। तो देख लीजिए, पॉइंट्स पहला क्या है, कीबोर्ड आपको याद होना चाहिए। ठीक है, जैसे कि आप क्या आपको दबाना है, कौन सा बटन कहाँ पे है, ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए माइंड में। उसमें बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं, क्यू कहाँ है, डब्ल्यू कहाँ है, एम एन कहाँ है, ये पॉइंट बिल्कुल क्लियर होने चाहिए उस समय जब आप टाइपिंग कर रहे हैं। ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, स्पीड क्या मांगा है एनटीपीसी में इंग्लिश की 30 वर्ड्स पर मिनट और हिंदी की 25 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, तो आप जब प्रैक्टिस अभी कर रहे हैं तो आप ये पूरा ट्राई करिए कि आपकी स्पीड जो इंग्लिश में आए वो 35 से ज़्यादा आए। ठीक है, 40, 41, 45 तक 35 से ज़्यादा होनी चाहिए आए अभी। ये नहीं कि 30 मांगा है तो मेरी 30 चल रही है, ये नहीं। और अगर हिंदी में मान लो 25 मांगा है तो हिंदी में आपकी अभी जब प्रैक्टिस करें तो 30 से एबव लेके चलने की कोशिश करें। ठीक है, तभी वहाँ एग्ज़ाम सेंटर पे आप अच्छे से कर पाओगे। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या है, थर्ड पॉइंट ये कह रहा है बैक स्पेस का उपयोग कम से कम करें। ठीक है, यहाँ लिख दिया है मैंने कहा उपयोग, बट यहाँ होगा का उपयोग। ठीक है, बैक स्पेस का उपयोग क्या करना है आपको, कम से कम करना है। ठीक है, बैक स्पेस का उपयोग कम से कम करें, या तो हो सके तो बिल्कुल भी ना करें। ठीक है, क्योंकि आप बैक स्पेस दबा के जब वो वर्ड सही करने आएंगे, इससे बढ़िया है कि वहाँ वो स्पेस दबा के अगला वर्ड लिखना सही से शुरू कर दीजिए, क्योंकि वो टाइम लेगा। ठीक है, और कुछ ना कुछ एरर तो मतलब नेग्लेजिबल होता है जो आरओ ने कह रखा है। ठीक, और फोर्थ पॉइंट जो कि सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आप लग जाइए कम से कम 2 से 3 घंटे रोज़ प्रैक्टिस करिए डेली, अगस्त तक जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता। और जैसे एग्ज़ाम पास आए 4 घंटे 5 घंटे प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, सीधी सी बात। अब मैं आपको अपनी टाइपिंग टेस्ट दिखाना चाहता हूँ। टाइपिंग जो मैं करता हूँ प्रैक्टिस, उस ऐप में मैं दिखा रहा हूँ कि मेरी स्पीड क्या बन रही है। ठीक है,